So from today onwards, we are going to learn about the stability of the system. So in the previous session or a previous class, we have learned that the basically two types of stability are there. Okay, first one is the absolute one, absolute stability, and second one is a relative stability. Okay, so when we consider a root of a characteristic equation of a closed loop system, okay, and based on that, if I find a stability, then we consider it as a absolute stability. Okay, but when we consider a specific parameter such as a damping ratio, gain margin, or a phase margin, then we can evaluate a relative stability. So basically, we have three methods corresponding to a relative stability, which are a root locus, Nyquist plot, and a body plot. Okay, so now we are going to discuss about the absolute stability. So system is stable. Okay, when we have a So closed loop transfer function poles are located on left hand side of S plane. Okay. Similarly, system is unstable when the poles are on right hand side of S plane. Okay. Apart from that, we have also seen that the system is marginally stable when poles are on j omega axis of s plane. Okay, तो ये तीन fundamental हमने discuss किए थे, ठीक है? Based on the location of poles, we evaluate interpret the stability of a system. Okay, so consider a closed loop characteristic polynomial. Okay, so when we have some closed loop system, we can find a closed loop transfer function corresponding to that particular system. So we have a numerator and denominator over here. Okay, and we know denominator value I am representing over here with QS, and this QS is nothing but a characteristic polynomial. So if I represent this particular characteristic polynomial present over here in a standard form, so we have what? A naught s to the power n plus a1 s n minus 1 plus a2 sn minus 2 up to an s naught. Okay, so we have a polynomial over here. Okay, and the order of polynomial is nothing but a n over here. Okay, apart from that, we have a coefficients which is represented with the help of a naught, a1 up to an. Okay, so a naught, a1, an are the coefficients of a characteristic polynomial. So suppose if I have a polynomial which is representing something like this, then the Hurwitz criteria states that, so the Hurwitz criteria states that a system is unstable if there are any negative or missing coefficient of QS polynomial. The any value of this particular coefficient is negative or missing, then we simply consider that the equation representing a system is nothing but a unstable system. ठीक है, तो Hurwitz criteria से क्या समझ में आता है, हमारे पास सिस्टम है, उस सिस्टम को हमने ट्रांसफर फंक्शन के फॉर्म में रिप्रेजेंट किया, उसको हमने जो डिनोमिनेटर है जिसको हम कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल कहते हैं उसको हमने स्टैंडर्ड फॉर्म में रिप्रेजेंट किया. उसके बाद हमारे पास क्या है, जो कोफिशियंट्स हैं जैसे कि a नॉट a1, ओके, इस तरीके की जो भी कोफिशियंट है, अगर इनकी वैल्यू नेगेटिव आती है या किसी भी करस्पॉन्डिंग लोकेशन में कोफिशियंट मिसिंग है, ओके, देन वी सिंपली कंसिडर दैट पर्टिकुलर सिस्टम इज नथिंग बट अ अनस्टेबल सिस्टम. ओके, तो अभी हम इसके बारे में और डिस्कस करेंगे, इसका मतलब एक्चुअल में क्या होता है विद द हेल्प ऑफ एग्जाम्पल. आई एम कंसिडरिंग ओवर हियर थ्री कंडीशन. ओके, सपोज मेरे पास एक पॉलिनोमियल गिवन है विच इज नथिंग बट अ एस क्यू प्लस 28s square minus 9s plus 4 equal to 0. Okay, so now in the previous case we have learned that if any of the coefficient is negative or missing, then we consider the system as what? A unstable system. Okay, so now you can see over here we have a characteristic polynomial representing over here, and in that we have a coefficient of s which is a negative value. Okay, so this is a unstable system. Okay, because coefficient of s is negative over here. Okay,
इसी तरीके से अगर हम सेकंड इक्वेशन के बारे में बात करें तो सेकंड इक्वेशन क्या हो जाएगी आपके पास, बी लेट अस सपोज वी हैव अ एस क्यूब प्लस 28s स्क्वायर प्लस 9s इक्वल्स टू जीरो. ओके, सो नाउ यू कैन सी इन दिस पर्टिकुलर इक्वेशन वी हैव वन मिसिंग कोफिशिएंट. ओके, यहाँ पे हमारे पास क्या है, एस क्यूब एस स्क्वायर एस टू द पावर 1, बट एस टू द पावर 0 कोफिशिएंट इज मिसिंग ओवर हियर. ओके, सो दिस अगेन रिप्रेजेंट्स व्हाट अ अनस्टेबल सिस्टम, बिकॉज कोफिशिएंट ऑफ एस इज मिसिंग ओवर हियर. ओके, इसी तरीके से थर्ड कंडीशन बनती है हमारे पास, लेट अस सपोज नाउ इक्वेशन इज 23 प्लस 28s स्क्वायर प्लस 9s प्लस 4 इक्वल टू 0. ओके, तो अगर अब मैं इस पर्टिकुलर कंडीशन की बात करूं तो मुझे बताइए ये पर्टिकुलर इक्वेशन, ये पर्टिकुलर कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन क्या रिप्रेजेंट करता है, क्या होगा, सिस्टम स्टेबल होगा कि अनस्टेबल होगा. तो आप ऑब्जर्व करिए, हमने शुरुआत किया था कि सिस्टम स्टेबल अनस्टेबल और मार्जिनल स्टेबल होता है बेस्ड ऑन द पोल्स ऑफ अ क्लोज लूप ट्रांसफर फंक्शन. ओके, सो वी कैन प्रेडिक्ट वेदर द सिस्टम इज स्टेबल अनस्टेबल और मार्जिनल स्टेबल बेस्ड ऑन द लोकेशन ऑफ पोल्स ऑन अ एस प्लेन. ओके, सो नाउ बट ओवर हियर इफ यू कैन सी वी डू नॉट नो द पोल्स. ओके, अभी हमको इसके पोल्स के बारे में कुछ भी नहीं पता. ठीक है, हम नहीं जानते कि इसके पोल्स जो है कहाँ पे होंगे. ठीक है, सो दैट्स व्हाई वी कैन कंसिडर दिस पर्टिकुलर इक्वेशन मे बी अ स्टेबल और अनस्टेबल. तो अभी हमें नहीं पता है कि ये पर्टिकुलर इक्वेशन जिस भी कोई ट्रांसफर फंक्शन है करस्पॉन्डिंग ये स्टेबल है कि अनस्टेबल है. ठीक है, अब आपके दिमाग में एक बेसिक क्वेश्चन आना चाहिए कि आखिर हमको इस रूल सर्विस क्राइटेरिया की जरूरत क्यों पड़ी, इस सर्विस क्राइटेरिया को समझने की जरूरत क्यों पड़ी. अगर आप ऑब्जर्व करोगे तो यहाँ पे हमारे पास जो कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल है, ठीक है, इसका ऑर्डर कैसा है, अभी 3 है. अब इस पर्टिकुलर कंडीशन की अगर हम बात करेंगे तो ये क्या है, या तो ये स्टेबल हो सकता है या तो अनस्टेबल होता है, बट ये स्पेसिफिकली नहीं बता पा रहा है कि वेदर दिस इज अ स्टेबल और अनस्टेबल सिचुएशन. ओके, सो इफ आई कमेंट ऑन अ हर्विच क्राइटेरिया, सो आई कैन राइट ओवर हियर हर्विच क्राइटेरिया इज नेसेसरी बट नॉट सफिशियंट क्राइटेरिया फॉर स्टेबिलिटी. तो ये नेसेसरी कंडीशन तो है बट इट इज़ नॉट अ सफिशियंट क्राइटेरिया. नेसेसरी का मतलब क्या हो गया, जब भी आप कोई ट्रांसफर फंक्शन देखोगे तो उसका कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल आप ऑब्जर्व करोगे और उसके बेस पे जो है आप डिसाइड करोगे कि आपको इसका स्टेबिलिटी टेस्ट करना है कि नहीं करना. ठीक है, अगर आपके पास इक्वेशन कुछ इस फॉर्म में रहेंगी तो आप समझ जाओगे कि दीज आर अनस्टेबल सिस्टम. ओके, बट इफ द इक्वेशन इज रिटन ओवर हियर इन दिस पर्टिकुलर फॉर्म देन यू प्रोसीड फर्दर फॉर अ एनालिसिस ऑफ स्टेबिलिटी. ओके, सो फॉर दिस वी हैव अ नेक्स्ट टॉपिक विच इज रूथ हर्विच क्राइटेरिया. ओके, सो वी कैन ऑल्सो कॉल इट एज अ रूथ टेस्ट. ओके, सो दिस पर्टिकुलर रूथ हर्विच क्राइटेरिया इज बेसिकली डिपेंडेंट ऑन रूथ हरी. ओके, सो this is based on root array, okay, and which is basically constructed with the help of coefficients of characteristic polynomial, okay, which is constructed from coefficients of characteristic polynomial. ठीक है, तो यहाँ तक आपको समझ में आता है. So let us suppose characteristic polynomial is representing over here what, a naught s to the power n प्लस ए वन एस टू द पावर एन माइनस वन अप टू ए एन एस टू द पावर जीरो. एस टू द पावर जीरो इज नथिंग बट अ वन ओवर हियर. ओके, सो दिस इज अ कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल. ओके, इफ आई वॉन्ट टू रिप्रेजेंट दिस पर्टिकुलर पॉलिनोमियल इन द फॉर्म ऑफ कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन, सो आई सिंपली सब्सटीट्यूट क्यू ऑफ एस इक्वल्स टू जीरो ओवर हियर. ओके, एंड इट इज नथिंग बट अ a naught s to the power n plus a1 s n minus 1 plus up to a n s to the power 0 equal to 0 is nothing but a characteristic equation. Okay,
So based on this particular characteristic equation, we can find a root theory. Okay. So now next topic is root theory. Okay. So हम जानते हैं अरेज में क्या होते हैं, नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम्स होते हैं. ओके, सो वी नो दैट इन अरेज वी हैव नंबर ऑफ रोज एंड कॉलम. सो आई हैव ओवर हियर व्हाट आर एस टू द पावर एन, एस टू द पावर एन माइनस वन अप टू एस टू द पावर जीरो. तो हम क्या करेंगे, हमारे पास जो सबसे पहला कॉलम रहेगा उसमें हम क्या करेंगे, एस के पावर के फॉर्म में रिप्रेजेंट करेंगे. ठीक है, तो सबसे पहला जो सबसे बड़ा पावर है वो क्या होगा, एस टू द पावर एन. उसके बाद हमारे पास क्या हो जाएगा, एस टू द पावर एन माइनस वन. Then we have s to the power n minus 2 and at last we have s to the power 0 over here. ठीक है, next column में हमको क्या करना है, ये first column हो गया आपके पास, next column में क्या आएगा, अब s to the power n का coefficient. तो s to the power n का coefficient क्या है आपके पास, a naught है. ठीक है, उसके बाद s to the power n minus 1 का coefficient क्या है यहाँ पे हमारे पास, a1 है. ठीक है, तो अब ए नॉट और ए वन तो आ गया, बट हम नहीं जानते एस एन माइनस टू और किस तरीके से आएगा. ठीक है, तो आपको देखो करना क्या है, तो फर्स्ट कॉलम में आपके पास क्या होगा, एस टू द पावर एन का कोफिशियंट ए नॉट. ओके, उसके बाद सेकंड एलिमेंट क्या हो जाएगा, ए नॉट के बाद ए टू, देन ए फोर, एंड इट मूव समथिंग लाइक दिस. देन इस पर्टिकुलर रो में जहाँ पे एस टू दी पावर एन माइनस वन रिप्रेजेंटेड है, सो इट स्टार्ट्स विद अ कोफिशियंट ए वन ओवर हियर, देन ए थ्री, देन ए फाइव, एंड अगेन आई रिप्रेजेंट समथिंग लाइक दिस. ओके, यहां तक सभी को समझ में आता है, यहां तक समझ में आया सबको. अब देखिए, अब आपको करना क्या है, नेक्स्ट आपके पास एस एन माइनस टू में जो भी इसका एलिमेंट आएगा अरे का, उसको हम कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, बी वन, बी टू, एंड सो. ओके, तो अब अगर मुझे बी वन की वैल्यू फाइंड करनी है, ठीक है, इफ आई वांट टू फाइंड अ वैल्यू ऑफ बी वन ओवर हियर, तो बी वन हम कैसे फाइंड कर सकते हैं, बी वन कैन बी इवेल्युएटेड बाय, देखो अब यहाँ पे ए वन है ए टू है. ठीक है, सो फर्स्ट क्या करेंगे, ए वन मल्टीप्लाई ए टू माइनस, देन क्या होगा, ए नॉट ए थ्री, ए नॉट ए थ्री. ओके, डिवाइड बाय ए वन. ठीक है, जो बी वन का एलिमेंट है वो बी वन का एलिमेंट हम कैसे फाइंड करेंगे, ए वन मल्टीप्लाई ए टू, ओके, माइनस ए नॉट मल्टीप्लाई ए थ्री डिवाइड बाय ए वन. ओके, लाइकवाइज इफ आई वांट टू फाइंड अ वैल्यू ऑफ बी टू, तो बी टू को हम कैसे फाइंड करेंगे, यहाँ पे बी टू को फाइंड करने के लिए अगेन हमको क्या करना पड़ेगा, सो ए वन. ओके, तो हम बी टू को फाइंड करने के लिए अगेन क्या करेंगे, ए वन ए टू माइनस ए नॉट ए फाइव डिवाइड बाय ए वन. ये समझ में आता है आपको, बी वन के कोफिशियंट और बी टू के कोफिशियंट आपने फाइंड कर लिए. इसी तरीके से मैं इसको एक्सटेंड करता हूँ. ठीक है, अब अगर मुझे एस एन माइनस टू के फाइंड करने हैं कोफिशियंट, सपोज इफ आई वांट टू फाइंड अ कोफिशियंट ऑफ एस एन माइनस 3, ओके, सपोज इफ आई वांट टू फाइंड अ कोफिशिएंट ऑफ एस एन माइनस 3, तो एस एन माइनस 3 के कोफिशिएंट क्या हो जाएंगे, सी वन सी टू, ओके, एंड सो ऑन. ठीक है, तो सी वन को कैसे फाइंड करेंगे, अब हम देखो सी वन को इवेल्युएट करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, अब ये बी वन आ गया यहाँ पे. ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, बी वन ए थ्री माइनस ए वन बी टू डिवाइड बाय बी वन. ओके, इसी तरीके से मैं सी टू को कैसे फाइंड करूंगा, इट इज नथिंग बट अ बी वन ए फोर माइनस
माइनस, अब यहाँ पे अगर B3 है तो ठीक है, अदरवाइज अगर यहाँ भी कोई कोफिशियंट नहीं है तो मैं इसको जीरो कंसिडर करूंगा, ये क्या होगा ए नॉट बी थ्री डिवाइड बाय B1, ठीक है। तो इस तरीके से जो है ये रूट टेबल बनेगा, ये रूट अरे बनेगा, एंड बेस्ड ऑन दैट वी कैन प्रिडिक्ट द स्टेबिलिटी ऑफ ए सिस्टम। तो ये रूट अरे बनाना सभी को समझ में आया कैसे बनेगा, ठीक। तो नेक्स्ट, अब हमारे पास क्या है, कुछ पर्टिकुलर पॉइंट्स आते हैं। सबसे पहला पॉइंट है मेरे पास, अब ये रूट अरे बनाना तो हमने सीख लिया, अगर मेरे पास हायर ऑर्डर पॉलिनोमियल्स है, ठीक है, तो उन हायर ऑर्डर पॉलिनोमियल्स के करस्पॉन्डिंग अगर आप रूट इवेल्युएट करने बैठ जाओगे तो इट इज़ वेरी टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस, ओके। सो इफ आई जस्ट वॉन्ट टू इवेल्युएट दैट वेदर द सिस्टम इज स्टेबल और नॉट स्टेबल और अनस्टेबल, देन यू कैन सिंपली यूज दिस अप्रोच एंड बेस्ड ऑन दैट यू कैन सिंपली फाइंड वेदर द सिस्टम इज स्टेबल और नॉट, ओके। तो ये रूट ने जो है एक मेथड इवेल्युएट किया था एंड दिस इज बेस्ड ऑन रूट अरे, ओके। तो सबसे पहला पॉइंट हमारे पास क्या होता है, बेस्ड ऑन दिस पर्टिकुलर रूट अरे, ठीक है, इस रूट अरे के बेस पे हमारे पास जो सबसे पहला पॉइंट आता है वो क्या है, इफ, अभी हम न्यूमेरिकल में करेंगे तब सी वन सी टू को फाइंड करके देखेंगे, ठीक है, इफ ऑल द एलिमेंट ऑफ फर्स्ट, इफ ऑल द एलिमेंट ऑफ फर्स्ट कॉलम ऑफ द रूट टेबल और रूट अरे हैव सेम साइन, देन ऑल रूट्स ऑफ कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन आर ऑन द लेफ्ट हैंड साइड ऑफ एच प्लेन, ठीक है। तो सबसे पहला पॉइंट क्या आता है मेरे पास, इफ ऑल द एलिमेंट ऑफ फर्स्ट कॉलम ऑफ रूट टेबल और अरे हैव सेम साइन, ओके, then all the roots of characteristic equation are on the left hand side of a H plane. इसका मतलब क्या हो गया कि अगर यहाँ पे हमारे पास जो भी एलिमेंट्स आएंगे, ठीक है, ए नॉट, ए वन, बी वन, सी वन, अगर ये सारे के सारे एलिमेंट्स जो भी हम इवेल्युएट कर रहे हैं इनकी वैल्यूज जो है वो पॉजिटिव आती है, ठीक है, तो हमारे पास क्या होगा, कोई भी साइन चेंज नहीं होगा। तो अगर कोई भी साइन चेंज नहीं होगा तो इसका मतलब क्या होगा, जितने भी रूट्स हैं, हमें नहीं पता रूट्स क्या हैं, बट जो भी रूट्स आएंगे वो रूट्स कहाँ पे होंगे, लेफ्ट हैंड साइड में लाया करेंगे। तो एक्चुअल में हम यहाँ एब्सोल्यूट स्टेबिलिटी की बात कर रहे हैं, तो एब्सोल्यूट स्टेबिलिटी में हम एक्चुअल रूट्स फाइंड नहीं कर रहे हैं, ठीक है, वी आर जस्ट फाइंडिंग द लोकेशन ऑफ दोज पर्टिकुलर रूट्स, वेदर द कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल और कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन रिप्रेजेंटिंग अ सिस्टम इज हैविंग अ रूट्स विच आर ऑन द लेफ्ट साइड ऑफ एच प्लेन और अ राइट साइड ऑफ एच प्लेन और ऑन द जे ओमेगा एक्सिस, ओके। We are not actually finding the roots. We are only finding the location of the roots. Okay? तो ये पॉइंट समझ में आता है। तो अगर सेम साइन होता है तब तो क्या होगा कि सारे के सारे रूट्स कहाँ पे, लेफ्ट हैंड साइड ऑफ एच प्लेन, इसका मतलब क्या रिप्रेजेंट करेगा, इट सिंपली रिप्रेजेंट दैट द सिस्टम इज स्टेबल। बट इफ द नंबर ऑफ साइन चेंजेस, इफ नंबर ऑफ, ठीक है, सो इफ नंबर ऑफ साइन चेंजेस, ओके, हमारे पास क्या होता है, पहली बार कोई वैल्यू आती है जिसका पॉजिटिव साइन है, सपोज फिर कोई वैल्यू आती है जिसका नेगेटिव साइन है, तो हमारे पास क्या है, जो नंबर ऑफ साइन चेंजेस होंगे, ठीक है, तो जितने बार भी साइन चेंज होंगे, ठीक है, दैट पर्टिकुलर नंबर गिव्स द नंबर ऑफ रूट्स ऑफ कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन विच आर ऑन द राइट हैंड साइड ऑफ अ एच प्लेन, ओके। चलिए एक एग्जाम्पल के थ्रू हम इसको समझते हैं, लेट अस सपोज वी हैव गिवन ओवर हियर कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल एस एस क्यूब प्लस टू एस स्क्वायर प्लस एट एस प्लस टेन, ठीक है। तो अब अगर मुझे इसको रूट अरे के फॉर्म में लिखना है या रूट अरे मुझे फाइंड करना है इस इक्वेशन करस्पॉन्डिंग, तो क्या हो जाएगा, एस क्यूब एस स्क्वायर एस टू द पावर वन एस टू द पावर जीरो, ऐसे ही होगा। तो एस क्यूब के कोफिशिएंट क्या हो जाएंगे, सबसे पहला वन, उसके बाद ऑल्टरनेट, देन एट, एस स्क्वायर के कोफिशियंट क्या हो जाएंगे, टू, देन ऑल्टरनेट में क्या है इसके, टेन। ये सारे कोफिशियंट्स मैंने यहाँ रिप्रेजेंट कर दिया। अब मुझे यहाँ पे क्या फाइंड करना है, बी वन की वैल्यू फाइंड करनी है, ठीक है। तो बी वन की वैल्यू हम कैसे फाइंड कर सकते हैं, इट इज नथिंग बट अ टू मल्टीप्लाई एट माइनस
वन मल्टीप्लाई टेन डिवाइड बाय टू ओवर ईयर, यही होएगा। तो इसकी वैल्यू अगर आप फाइंड करोगे तो ये क्या हो जाएगा, थ्री। ठीक है, तो अब देखो इसके आगे यहाँ पे कोई वैल्यूज नहीं है तो मुझे बी टू फाइंड करने की ज़रूरत ही नहीं है। नेक्स्ट मेरे पास क्या आता है, एस नॉट का कोफिशियंट आता है, तो एस नॉट का कोफिशियंट अगेन मैं कैसे फाइंड कर सकता हूँ, तो यहाँ पे ये क्या हो गया सी वन। ठीक है, तो सी वन हम कैसे फाइंड कर सकते हैं, इट इज नथिंग बट दिस बी वन मल्टीप्लाई टेन ओवर ईयर, ओके, माइनस टू। अब देखो यहाँ कोई कोफिशियंट है नहीं तो ये क्या हो जाएगा, जीरो, टू मल्टीप्लाई जीरो डिवाइड बाय बी वन ओवर ईयर, ओके। तो सी वन की वैल्यू क्या आ जाएगी आपके पास, टेन, ये आएगा। तो सी वन की वैल्यू क्या हो गई हमारे पास, टेन। तो अगर आप ऑब्जर्व करोगे तो इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में हमारे पास क्या है, सारे के सारे पॉजिटिव टर्म्स हैं, ये भी पॉजिटिव है, ये भी पॉजिटिव आ रहा है, ये भी पॉजिटिव है एंड ये भी पॉजिटिव है। तो अगर हम एस थ्री से एस टू मूव कर रहे हैं, एस टू से एस वन मूव कर रहे हैं, ओके, एस वन से एस जीरो मूव कर रहे हैं, तो हमारे पास कितने साइन चेंज हो रहे हैं, वी डू नॉट हैव एनी साइन चेंज ओवर हियर, सो नो साइन चेंज। अगर नो साइन चेंज है इसका मतलब क्या होगा, जितने भी रूट्स हैं इस पर्टिकुलर पॉलिनोमियल के वो कहाँ पे हैं, लेफ्ट हैंड साइड में लाए करेंगे। ठीक है, अगर हम इस पर्टिकुलर पॉलिनोमियल की बात करेंगे तो इस पॉलिनोमियल के कितने नंबर ऑफ रूट्स हैं, इस पॉलिनोमियल के रूट्स कितने हैं, कितने रूट्स आएंगे इस पॉलिनोमियल के, तीन आएंगे। ठीक है, जितने नंबर एस की जितनी ज़्यादा पावर रहेगी उतने नंबर ऑफ रूट्स रहते हैं। ठीक है, तो इसका मतलब क्या हो गया, अगर पॉजिटिव साइन है तो इसका मतलब ऑल द रूट्स आर ऑन द लेफ्ट हैंड साइड ऑफ एस। ठीक है, तो सबसे इनके करस्पॉन्डिंग हम पॉइंट्स लिखेंगे, सबसे पहला क्या हो जाएगा, नंबर ऑफ साइन चेंजेस इक्वल्स टू जीरो, कोई भी साइन चेंज नहीं हो रहा। ठीक है, अगर साइन चेंज जीरो है देन नंबर ऑफ राइट हैंड पोल्स कितने हो जाएंगे आपके पास, अगर कोई साइन चेंज नहीं है तो नंबर ऑफ राइट हैंड पोल्स कितने होगा, जीरो। अगर यहाँ पे दो बार, लेट अस सपोज अगर यहाँ पे दो बार साइन चेंज होता तो नंबर ऑफ राइट हैंड पोल्स कितने हो जाते हैं, यहाँ पे दो हो जाते। तो अगर राइट हैंड पोल्स जीरो है इसका मतलब सारे के सारे पोल्स कहाँ पे होंगे, लेफ्ट हैंड साइड में होंगे, तो नंबर ऑफ लेफ्ट हैंड पोल्स कितने होगा आपके पास, थ्री। ठीक है, एंड फोर्थ पॉइंट क्या हो जाएगा, नंबर ऑफ पोल्स ऑन इमेजिनरी एक्सिस ये कितने होंगे, जीरो, क्योंकि सारे के सारे पोल्स कहाँ पे, लेफ्ट हैंड साइड में। सो बेस्ड ऑन दैट फिफ्थ पॉइंट क्या हो जाएगा, पी एस इज रिप्रेजेंटिंग व्हाट अ स्टेबल सिस्टम। ठीक है, ये क्वेश्चन समझ में आया सभी को, चले आगे, समझ में आया। ठीक है, अब इसको क्रॉस चेक करके देखते हैं कि वेदर वॉट एवर वी हैव लर्न सो फार इज करेक्ट और नॉट। तो अगर मुझे इसको एक्चुअल वैल्यू फाइंड करनी है तो हम क्या कर सकते हैं, एस क्यू प्लस टू एस स्क्वायर प्लस एट एस प्लस टेन, ओके, इसको जीरो से इक्वेट करें और एस के रूट्स फाइंड कर लें। तो एस के रूट्स अगर आप फाइंड करोगे तो क्या वैल्यूज आएंगी, अगर आप एस के रूट्स फाइंड करोगे तो क्या वैल्यूज आएगी, इसको कैलकुलेटर की हेल्प से डायरेक्टली आप सॉल्व कर सकते हो, कैलकुलेट करके बताओ जल्दी से, एस के अगर आप रूट्स फाइंड करोगे तो क्या आएगा, रूट्स, इसके तीन रूट्स आएंगे, तो ये आप करके देखना। ठीक है, मैं आपको बता देता हूँ, तो एस के अगर आप रूट्स की बात करोगे तो ये वैल्यूज आएंगी माइनस 1.39 एंड माइनस 301 प्लस माइनस जे 2.65। ठीक है, तो ये प्लस और माइनस मिला के दो रूट्स हो जाएंगे और एक ये रूट हो गया। तो देखो जब आप इसके एक्चुअल रूट्स फाइंड करोगे तो ये क्या होगा, एक रूट की लोकेशन आएगी माइनस 1.39 पे और दो रूट्स की लोकेशन आएगी कुछ इस जगह पे। ठीक है, तो दिस इज जे ओमेगा, दिस इज सिग्मा एंड दिस इज 2.65, दिस इज माइनस 2.65, ओके, एंड दिस इज व्हाट 0.301 है। ठीक है, दिस इज 0.301। ठीक है, तो ये कुछ इस तरीके से आएगा। तो हम जानते हैं जब भी पोल्स कहाँ लेफ्ट साइड में तो ये स्टेबल है। ओके, चलिए एक और क्वेश्चन सॉल्व करके देखते हैं।
I have given polynomial over here as s cube plus 2s square plus 8s plus 20. ओके ये है. तो अगेन मुझे इसको रूट टेबल के फॉर्म में रिप्रेजेंट करना है, तो क्या हो जाएगा, सबसे बड़ा पॉलिनोमियल, सबसे बड़ा टर्म क्या है, एस टू द पावर 3 ओवर हियर, देन वी हैव एस स्क्वायर, एस टू द पावर 1, एस टू द पावर 0. ओके तो एस क्यूब के कोफिशियंट क्या है, 1. ओके देन इसका ऑल्टरनेट क्या हो जाएगा, 8. लाइकवाइज एस स्क्वायर का कोफिशियंट क्या है, 2, और इसका ऑल्टरनेट में क्या है, 20 ओवर हियर, यही आएगा. तो अब मुझे क्या फाइंड करना है, बी वन फाइंड करना है. तो बी वन क्या हो जाएगा हमारे पास यहाँ पे, 2 × 8 −1 × 20 / 2. तो इसको अगर मैं सॉल्व करता हूँ क्या हो जाएगा, −2 आएगा यहाँ पे. ठीक है, तो वैल्यू ऑफ बी वन इज नथिंग बट अ −2 ओवर हियर, इट इज −2 ओवर हियर. ये समझ में आता है आपको, वैल्यू ऑफ बी वन इज वॉट, −2. अब हमारे पास यहाँ पे क्या आता है, सी वन. अगर मुझे सी वन फाइंड करना है तो क्या हो जाएगा, −2 × 20 −2 × 0 / −2. इसी तरीके से होएगा, आपको याद है अभी हमने डिस्कस किया था, ये इससे हो जाएगा, 2 यहाँ कोई वैल्यू नहीं तो इसलिए मैंने 0 लिखा, −2. ओके सो वी हैव अ वैल्यू ओवर हियर विच इज नथिंग बट अ 20. सो सी वन इज वॉट, अ 20 ओवर हियर. ठीक है, तो अब इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे हमारे पास क्या आ रहा है, पॉजिटिव साइन. यहाँ पे क्या आ रहा है, पॉजिटिव साइन. बट यहाँ पे क्या आ रहा है, नेगेटिव साइन. फिर यहाँ पे क्या आ रहा है, पॉजिटिव साइन. ठीक है, तो इस पर्टिकुलर क्वेश्चन की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ से यहाँ तक क्या हो रहा है, नो साइन चेंज. यहां से यहाँ पे क्या हो रहा है, एक बार साइन चेंज, और माइनस से प्लस में क्या हो रहा है, दूसरी बार साइन चेंज. ओके तो टोटल नंबर ऑफ साइन चेंजेस आर व्हाट ओवर हियर, 2. ओके सो अगेन सबसे पहला पॉइंट क्या आ जाता है हमारे पास, नंबर ऑफ साइन चेंजेस इक्वल्स टू व्हाट, 2. इसका मतलब क्या हो गया, दो बार साइन चेंज हुआ हमारे पास यहाँ पे. सो नंबर ऑफ राइट हैंड पोल्स आर नथिंग बट अ 2. ठीक है, हमने पॉइंट लिखा था यहाँ पे कि जितने बार भी यहाँ साइन चेंज होगा फर्स्ट कॉलम में, उतने नंबर ऑफ रूट्स कहाँ पे होंगे, राइट हैंड साइड में होंगे. ठीक है, थर्ड क्या हो जाएगा, नंबर ऑफ लेफ्ट हैंड पोल्स आर कितने होंगे, नंबर ऑफ लेफ्ट हैंड पोल्स, नंबर ऑफ लेफ्ट हैंड पोल्स कितने होंगे, आप ठीक है, नंबर ऑफ लेफ्ट हैंड पोल्स कितने होंगे, 1 होंगे. ठीक है, क्यों, क्योंकि टोटल इसके रूट्स कितने आने चाहिए, टोटल नंबर ऑफ रूट्स 3 आने चाहिए. ठीक है, अगर दो राइट हैंड साइड में आ गए तो डेफिनेटली एक ही बचेगा लेफ्ट हैंड साइड में. ठीक है, फोर्थ पॉइंट क्या हो जाएगा, नंबर ऑफ पोल्स ऑन इमेजिनरी एक्सिस कितने हो जाएंगे, 0. ओके सो फिफ्थ पॉइंट हो गया हमारे पास, जो भी इक्वेशन है पी एस, दिस रिप्रेजेंट्स व्हाट अ अनस्टेबल सिस्टम, दिस इज अ अनस्टेबल सिस्टम. ओके तो इस तरीके से जो है आप एब्सोल्यूट वैल्यू ऑफ स्टेबिलिटी फाइंड कर सकते हो, एब्सोल्यूट स्टेबिलिटी वैल्यू नहीं, एब्सोल्यूट स्टेबिलिटी फाइंड कर सकते हो किसी भी क्लोज लूप किसी भी सिस्टम का, किसी भी क्लोज लूप सिस्टम का. ठीक है, तो अगेन अगर मैं क्रॉस चेक करना चाहूँ कि जो भी हमने ये पढ़ा है ये सही है कि नहीं, तो उसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, एस क्यूब प्लस 2s स्क्वायर प्लस 8s प्लस 20 इक्वल्स टू 0 सब्स्टिट्यूट करना पड़ेगा. ठीक है, तो इसके थ्रू जो है आप रूट्स फाइंड कर सकते हैं, एंड बेस्ड ऑन दोस पर्टिकुलर रूट्स यू कैन ऑल्सो एवेल्युएट अ लोकेशन ऑफ पोल्स. ठीक है, तो इसको, इस इक्वेशन को आप सॉल्व करके देखिएगा, इसको आप सॉल्व करेंगे तो इसके रूट्स आएंगे −2.30, एक रूट ये आएगा, और 0.18
प्लस माइनस जे 2.94, ठीक है। तो दो रूट्स आपके पास ये आएंगे। तो अगर मैं इनको प्लॉट करूँगा एस प्लेन में तो ये कैसे आएंगे, इसकी लोकेशन होगी माइनस 2.30, ओके। और जो दो प्लेन्स हैं वो क्या है, कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट है, उनकी लोकेशन कहाँ पे है, राइट साइड ऑफ एस प्लेन, ओके। तो सिग्मा एंड जे ओमेगा एक्सिस एंड दीज आर वैल्यूज ऑफ, ठीक है। इस तरीके से जो है इनकी लोकेशन आएगी, लेफ्ट और राइट हैंड साइड में पोल्स है, जिसका मतलब सिस्टम अनस्टेबल है, ठीक है।